So, dear student, we have already covered one exercise on the preparation of the financial statement. Now, let us understand this one more exercise on preparation of the financial statements of sole proprietor. This chapter is also known as final account. In this chapter, we prepare trading account, profit and loss account, and balance sheet for the business. See this exercise. Prepare a trading and profit and loss account of Messrs. Green Garments for the year ending 31st March 2018 from the following figures taken from his trial balance. So you are given here trial balance. Below the trial balance, you are given some adjustments also. Let us first try to understand trial balance. Always keep in mind, all the items given in the trial balance have only one effect. That means they are recorded at only one place. But if any item is given in the adjustment, if any adjustment is given, then minimum two effects we have to give, maybe more than two effects. Let us begin with this trial balance and try to understand where the items will go. What will be debited, what will be credited, where will you record different items. First of all, the name of the businessman or name of the business is Messrs. Green Garments. So we are preparing accounts for the Messrs. Green Garments. The first item is given is opening stock. As we all know, opening stock we write on the trading account debit side. Thereafter, we are given the purchase. The opening stock we write on the trading account debit side. I am using the short form. Then purchase is given. Purchase we write trading account debit side, because both these items are of trading account. Then you can see return inward is given. When you make the sale of goods, then some of the goods are returned by the customer. So that is return inward. Return inward is a sales return that we will minus from the sales. So here sales is given on the right hand side. You can see 2,50,000. From that 2,50,000, this 25,000 sales we will minus. So return inward we will minus from the sales. I'm drawing one line so that you understand. From the given sales 2,50,000, we will minus it. Postage and telegram. Postage and telegram is indirect expense. So it will go to profit and loss account debit side. Then salaries, it is also indirect expense, profit and loss account debit side. Then wages. When wages are given, then remember wages is related with the production. We assume that is productive wages related with the production of goods. So wages you have to write on the trading account debit side. Then rent and rates. That is profit and loss account debit side, indirect expense. Packing and transport charges. This is one type of selling expense, profit and loss debit side. All the indirect expense we write in the profit and loss debit side, and the direct expense we write on the trading account debit side. General expense, miscellaneous expense, we can say profit and loss account debit side it will go. Insurance. Now this is insurance paid. So profit and loss debit side. Debtors. Debtor is one type of current asset. So that will go on the asset side of the balance sheet. Cash in hand, similar to debtor. It is also current asset, will go balance sheet, asset side. Cash at bank. It is also one type of current asset. That will go to the balance sheet asset side. Machinery. Machinery is a fixed asset.
that we will record on the balance sheet, asset side. Office lighting and heating charges. See, these are the office expense, and that's why it will be recorded in the profit and loss account debit side. Discount. Now here it is given on the debit side. That means in a debit balance, that's why it is a discount allowed. So it will go to the profit and loss account debit side. If the discount is given on the right hand side, that is a credit balance, then it is a discount received. So it will go to the trading account, profit and loss account credit side. So here it is given, you can see discount given on the credit balance. So that will be profit and loss account credit, that is discount received. Bad debt. Bad debt, profit and loss debit. Investment, it is our asset. We have invested, so it is asset side of balance sheet. Then sales is given. Sales, we write in the trading account credit side. Purchase return, as I already told you, like sales return, purchase return, we minus from the purchase. So this 6,000 rupees, what you will do, you will minus from the purchase. So here given it is 1,25,000 purchase. From that, you will minus this purchase return. This 6,000, you will minus from there. Then creditors is given. Creditors are liability. So it is current liability. So it will go on the liability side. Bills payable is also one type of current liability. So it will go to the liability side. Provision for doubtful debt. It is an old provision, and that's why it will be subtracted from the provision for doubtful debt. You will minus it. For that, we will prepare one table in the debit, on the debit side of the profit and loss account. From that, this old provision will be subtracted from the new one. So this we will minus in the profit and loss account debit side. Interest received. Interest received is one type of income. Profit and loss account credit side, it will be shown. And capital. Capital we saw in the balance sheet liability side. So here you can see, we have done the bifurcation of the each and every item given in the trial balance. Apart from that, we have to also see different types of adjustment which are given in the exercise. So now let us see the different adjustment given in the question. See, you are given the total 5 adjustments, and as I told you, all the adjustments have minimum 2 effects. Adjustments are those items, those transactions which are left to record, or they are those transactions which are recorded at the end of the year. So here, first adjustment is given, and that is depreciation on machinery. Depreciation on machinery is given at 5% per annum. So what we will do? Depreciation is one type of non-cash expense, and this we will minus from the machinery. So whatever amount of machinery is given, of that we will find out the 5%. Any date is not given, so we will take the depreciation for the full year. And depreciation we will minus from the machinery in the balance sheet asset side. And the second effect we will give in the profit and loss account debit side. So two effects will be given for the depreciation.
Which two effect? First effect will go profit and loss account debit side, and the second effect will be minus from machinery in the balance sheet asset side. Thereafter, further bad debt given 1500. 1500 रुपए का ज्यादा बैड डेप्ट हो गया, दूसरा बैड डेप्ट हो गया है. सो दैट बैड डेप्ट वी विल राइट इन द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट साइड एंड ऑल्सो वी विल माइनस फ्रॉम द डेटर्स. सो फॉर 1500 रिमेंबर, ये जो 1500 रुपए का फर्दर बैड डेप्ट है उसकी दो इफेक्ट होगी. एक तो उसको आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड लिखोगे, और दूसरा उसको माइनस कर दोगे बैलेंस शीट में से डेटर्स में से असेट साइड पे. असेट साइड डेटर्स में से माइनस किया जाएगा, दो इफेक्ट होगा. साथ में आपको दिया है डिस्काउंट ऑन डेटर्स 5% काउंट करना है. वो हम जो भी अमाउंट होगा उसका 5% निकालेंगे और उसी को भी डेटर्स में से माइनस करेंगे और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड देंगे. मतलब हमारे जो कस्टमर्स है उनको हमें 5% डिस्काउंट देना है या तो देना पड़ेगा, उसका प्रोविजन कर रहे हैं जो अभी सॉल्यूशन में मैं आपको बताऊंगा. और आगे आपको बताया मेक अ प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट 6%. मतलब हमारे जो डेटर्स है उसमें से 6% ऐसे डेटर्स है कि जो हमें पैसा नहीं देगी ऐसा हमें लग रहा है. देयर डेट इज डाउटफुल, देर आर लेस चांसेस ऑफ रिकवरी ऑफ मनी फ्रॉम देम. So what we will do, that amount we will minus from the debtor. Because of the concept of conservatism, we provide for the likely losses. So we will minus. And we will show on the debit side of the profit and loss account. बाद में आपको बोला है wages are prepaid ₹1000. जो wages आपने question में दिए हुए उसमें से 1000 के wages ऐसे हैं जो हमने advance में pay कर दिए हैं. मतलब ये अभी हमारा current year का expense नहीं है, इसलिए उसको हम वेजेस में से माइनस कर देंगे क्योंकि करंट ईयर का एक्सपेंस नहीं है और एडवांस में पे कर दिया, इसलिए दूसरी इफेक्ट उसकी जाएगी एसेट साइड पे. तो दो इफेक्ट देंगे हम. इन्वेस्टमेंट के ऊपर इंटरेस्ट लेना है 5%, तो 5% इंटरेस्ट काउंट करेंगे, ये हमारी इनकम होगी. तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में क्रेडिट साइड लिखेंगे और इन्वेस्टमेंट के साथ बैलेंस शीट में एसेट साइड बता देंगे. क्लोजिंग स्टॉक, जैसे मैंने पहले बताया क्लोजिंग स्टॉक होता है तो उसकी दो इफेक्ट होती है. ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड पे जाएगा ये, और दूसरा इसका इफेक्ट होगा बैलेंस शीट में असेट साइड क्योंकि हमारी एक करंट असेट है. तो मैंने यहाँ पे आपको जितनी भी एडजस्टमेंट है उसकी दो इफेक्ट बता दी है. ट्रायल बैलेंस हमने देख लिया, ट्रायल बैलेंस में जो भी आइटम होगा उसका वन इफेक्ट होगा. अब हम बनाने जा रहे हैं ट्रेडिंग अकाउंट एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. तो स्टार्ट करते हैं ट्रेडिंग अकाउंट से. चलो सबसे पहले देख लेते हैं ट्रेडिंग अकाउंट. तो क्वेश्चन में आपको सेल्स दिया हुआ था 2,50,000, तो ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड आपने लिख दिया बाय सेल्स 2,50,000. क्वेश्चन में सेल्स रिटर्न भी था, तो जो सेल किया था उसमें से 25,000 का गुड्स वापस आ चुका है बिकॉज ऑफ सम डिफेक्ट और बिकॉज दे आर नॉट एज पर द सैंपल, तो उसको माइनस कर देंगे क्योंकि उतना हमारा सेल्स नहीं हुआ है तो वापस आ गया है. तो हमारा एक्चुअल सेल्स है 2,25,000 का. ऊपर आप देख सकते हो क्लोजिंग स्टॉक दिया है 10,000 रुपया एडजस्टमेंट में, तो एक इफेक्ट यहाँ पे देंगे हम क्लोजिंग स्टॉक की 10,000 ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड, इसलिए क्रेडिट साइड पे क्लोजिंग स्टॉक 10,000 लिखा हुआ है. आपको जो क्वेश्चन दिया था उसमें ओपनिंग स्टॉक था 35,000, परचेज दिया था 125, उसमें से हमने माइनस कर देना है परचेज रिटर्न. हमने परचेज किया था पर 6,000 का गुड्स ऐसा था तो जो हमने वापस कर दिया तो उसको माइनस कर देंगे. तो हमारा एक्चुअल परचेज 1,19,000 का ही है क्योंकि कुछ 6,000 का जो गुड्स था वो हमने रिटर्न कर दिया है, वापस दे दिया है. वेजेस, क्वेश्चन में आपको वेजेस दिया था 3,000 पे किया है, पर आपको ऊपर एडजस्टमेंट दिया है थर्ड नंबर का जिसमें बोला है प्रीपेड 1,000 है. मतलब 3,000 में से 1,000 हमने एडवांस में पे कर दिए जो करंट ईयर का एक्सपेंस नहीं है तो नहीं ले सकते हम. तो करंट ईयर का एक्सपेंस खाली 2,000 है तो हमें क्या करना पड़ेगा, 3,000 में से 1,000 माइनस कर देना पड़ेगा. तो ओनली 2,000 इज द करंट ईयर्स वेजेस.
बाकी का 1000 एडवांस में पे कर दिया है। मतलब ऐसा होगा कि वो मार्च मंथ का वेजिस हो, मार्च मंथ का वेजिस नहीं अप्रैल का होगा या तो मई का होगा। इस तरीके से इसको यहां से माइनस कर दिया। जब आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हो तो करंट ईयर के ही एक्सपेंस लिए लेने हैं, कोई ऐसा एक्सपेंस है जो एडवांस में पे कर दिया उसको नहीं लेना है तो उसको हम माइनस कर देंगे। कोई ऐसी इनकम है जो हमें एडवांस में मिल चुकी है जो हमारी इस साल की नहीं है तो हम नहीं लेंगे क्योंकि वो नेक्स्ट ईयर की इनकम है, तो यहां से उसको माइनस कर देंगे। सारी आइटम्स लिखने के बाद जब आप टोटल करोगे तो क्रेडिट साइड ज्यादा आ रहा है, उस टोटल में से डेबिट साइड के सारे एक्सपेंस माइनस कर दोगे आप तो आपको जो डिफरेंस मिलेगा वो आ रहा है 79,000, एंड दैट 79,000 इज योर ग्रॉस प्रॉफिट। जैसे मैंने आपको प्रीवियस एक्सरसाइज में बताया, ग्रॉस प्रॉफिट को हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की क्रेडिट साइड पे लिख देंगे। तो अब हम बनाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की क्रेडिट साइड पे सबसे पहले लिखेंगे हम ग्रॉस प्रॉफिट 79,000। तो स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया हुआ है, क्रेडिट साइड पे सबसे पहले ग्रॉस प्रॉफिट लिखा हुआ है 79,000। फिर जो इन्वेस्टमेंट है उस इन्वेस्टमेंट के ऊपर हमें क्वेश्चन में बताया था 5% इंटरेस्ट काउंट करना है, एचआर नंबर का एडजस्टमेंट था 5% इंटरेस्ट। तो देख लेते हमारा इन्वेस्टमेंट कितना है, तो ये रहा क्वेश्चन, क्वेश्चन में इन्वेस्टमेंट कितना दिया हुआ है तो आप देख सकते हो लास्ट में दिया है इन्वेस्टमेंट 23,100, 23,100 का 5% आप निकालो, 5% उसका निकालेंगे हम तो वो हमारा इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट हो जाएगा जो यहाँ पे क्वेश्चन में क्रेडिट साइड पे बताया, एक्रूड इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट 1,155। 23,100 का 5%, कोई भी इनकम हो हमें रिसीव हुई हो या ना हो वो हमें रिकॉर्ड करनी है अगर करंट ईयर की है तो। हम एक्रुअल कॉन्सेप्ट को फॉलो कर रहे हैं, एंड एज पर द एक्रुअल कॉन्सेप्ट इफ एनी इनकम इज रिसीव्ड और नॉट रिसीव्ड बट इफ इट इज ऑफ करंट ईयर इट विल बी रिकॉर्डेड। उसी तरीके से एक्सपेंस, अगर एक्सपेंस आपने पे कर दिया है या नहीं पे किया है पर अगर वो करंट ईयर का है तो रिकॉर्ड करना है, भले आपने वो पेमेंट नहीं किया है पर करंट ईयर का एक्सपेंस है तो बताना है, भले आप पेमेंट बाद में करोगे पर एक्सपेंस यहां बता देना है, भले आपको इनकम नहीं मिली है पर वो इनकम यहां बता देनी है। तो ये इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट हमें अभी तक मिला नहीं है पर वो हमारा इस साल का है तो इसलिए रिकॉर्ड कर दिया। फिर है डिस्काउंट रिसीव्ड 1,000, क्वेश्चन में आपको दिया था डिस्काउंट रिसीव्ड, ये रहा डिस्काउंट 1,000 रुपीज। फिर इंटरेस्ट रिसीव 5,400, आप क्वेश्चन में देख सकते हो इंटरेस्ट रिसीव दिया है 5,400। तो जितनी भी इनडायरेक्ट इनकम थी सेल्स के अलावा वो सारी इनकम आपने क्रेडिट साइड पे बता दी है, तो क्रेडिट साइड का आपका टोटल आ रहा है 86,555। अब डेबिट साइड पे हम क्या करेंगे, ऑल द इनडायरेक्ट एक्सपेंस वी विल राइट। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है बैड डेब्ट का। देखो क्वेश्चन में आपको बैड डेब्ट कितना दिया था, क्वेश्चन में हमें बैड डेब्ट दिया था 3,500, एक तो ए वाला 3,500, तो वो आपने बताया 3,500 पहला। फिर आपको जो एडजस्टमेंट दिया था उस एडजस्टमेंट में भी बताया कि हमारे को फर्दर बैड डेब्ट 1,500 रुपये होने वाला है, एरा 1,500 रुपये का फर्दर बैड डेब्ट है तो वो 1,500 रुपये, तो 3,500 तो क्वेश्चन में दिए थे, दूसरा 1,500 हो गया तो टोटल 5,000 हो गया। और हमें एडजस्टमेंट में और भी कुछ बोला है, प्रोविजन क्रिएट करना है 6% से बैड डेब्ट का तो वो भी हम क्रिएट करेंगे, 6% जो भी डेटर्स होगा उसका प्रोविजन क्रिएट करना है।
तो उसके लिए हमें बैलेंस शीट में जाना पड़ेगा। बैलेंस शीट में हमें पहले तो डेटर्स बताने पड़ेंगे। तो देखो ये रहा, बैलेंस शीट में क्वेश्चन में हम बताए कि डेटर्स 50,000 जो क्वेश्चन में दिए थे, उसमें से वो 1,500 का फर्दर बैड डेट माइनस कर देंगे, तो आपके पास बचेगा 48,500। इस 48,500 का 6% आपको लेना है, क्वेश्चन में दिया है। तो 48,500 जो आएगा अमाउंट, उसका 6% लोगे तो वो आपका प्रोविजन हो जाएगा 2,910। वो 2,910 यहां तो माइनस करना ही है डेटर्स में से, क्योंकि वो पैसा मिलने वाला नहीं है, वो डाउटफुल है। उसकी दूसरी इफेक्ट आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में यहां दोगे 2,910 बैड डेब्ट के साथ। ऑलरेडी क्वेश्चन में प्रोविजन था, जो क्वेश्चन था उसमें ऑलरेडी बैड डेब्ट का प्रोविजन बताया हुआ था 4,500। ये रहा स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है आपको, 4,500 प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट। ये ओल्ड वाला है, ओल्ड प्रोविजन को आपको क्या करना है, न्यू में से माइनस करना होता है। तो ओल्ड प्रोविजन माइनस कर दिया है 4,500। तो ये चार इफेक्ट जो है, चारों को साथ में बताना होता है। फिर से समझा रहा हूं, सबसे पहले तो बैड डेब्ट जो ट्रायल बैलेंस का दिया है वो लेना है, फिर फर्दर बैड डेब्ट जो एडजस्टमेंट में दिया है वो लेना है, न्यू प्रोविजन जो क्वेश्चन में दिया है वो लेना है। इन तीनों का टोटल करना है, उसमें से ओल्ड प्रोविजन माइनस कर देना है, तो आपका आंसर आएगा 3,410। ये हुआ बैड डेब्ट। फिर हमारे क्वेश्चन में हमको डिस्काउंट ऑन डेटर्स भी बोला है कि 5% डिस्काउंट देना है डेटर्स को, डेटर्स को 5% डिस्काउंट देना है। तो क्या करोगे, आपके जो भी डेटर्स है, गुड डेटर्स, ये प्रोविजन बैड डेब्ट सब माइनस करने के बाद जो डेटर्स बचेंगे उसका 5% निकालोगे। तो देखो फिर से बैलेंस शीट में फिर से आ गए हम, हमारे डेटर्स थे 50,000, उसमें से 1,500 रुपये तो मिलने वाले ही नहीं है, तो अब बचे 48,500। उस 48,500 का 6% और डाउटफुल है, जो मिलने के चांसेस और नहीं है। 1,500 तो नहीं मिलेंगे, श्योर है, और भी नहीं मिलने वाले हैं। कस्टमर बोलेगे हम पेमेंट नहीं करेंगे, नहीं है, इसे डाउटफुल केसेस है, तो वो है 2,910। अब जो बाकी बचेगा उसका 5% आप निकालोगे, वो आएगा 2,280, वो है आपका डिस्काउंट ऑन डेटर। मतलब बाकी वाले कस्टमर हमको पेमेंट करने वाले हैं, उनको हमें डिस्काउंट देना पड़ेगा। फाइनली जो अमाउंट आएगी वो आउटर कॉलम में जाएगी, पर ये जो डिस्काउंट देना पड़ेगा 2,280, ये है डिस्काउंट अलाउड, लाइकली डिस्काउंट अलाउड, तो ये आपको बताना पड़ेगा यहाँ पे, टू डिस्काउंट ऑन डेटर 2,280। फिर से मैं आपको यहाँ पे एक चीज बता देता हूं, बेड डेप्ट के बारे में मोर क्लियर आपका कॉन्सेप्ट करने के लिए, कि बेड डेप्ट में होता क्या है, किस तरीके से बेड डेप्ट रिकॉर्ड किया जाता है। ये सारी इफेक्ट जो बेड डेप्ट की है डेबिट साइड पे दी जाती है, किस तरीके से दी जाएगी। देखो सबसे पहले आपको लिखना होता है बेड डेप्ट जो आपको ट्रायल बैलेंस में दिया होता है, उसमें आपको प्लस करना पड़ेगा। क्या प्लस करना पड़ेगा, उसमें आप प्लस करोगे बैड डेब्ट जो आपको एडजस्टमेंट में दिया होता है। जैसे कि हमारे इस क्वेश्चन के अंदर, ये जो हमारा जो क्वेश्चन है उसमें हमको ट्रायल बैलेंस में क्वेश्चन में दिया था 3,500 रुपये बैड डेब्ट, और एडजस्टमेंट में बोला था फर्दर बैड डेब्ट है, अभी 1,500 का दूसरा बैड डेब्ट हो चुका है। इसमें आप क्या प्लस करोगे, इसमें प्रोविजन प्लस करोगे, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट। मतलब अभी भी डाउटफुल केस है, जो पैसे नहीं देने वाले हैं, ये ऐसे कस्टमर है जो हमको पेमेंट करने वाले नहीं है, तो ऐसे डाउटफुल केस का प्रोविजन।
वो यहां पे आपको और प्लस करना है। इसको बोला जाता है न्यू न्यू प्रोविजन, दिस इज न्यू। तो जो हमने काउंट किया क्वेश्चन में तो वो आ रहा है 2910, उसका परसेंटेज दिया था वो काउंट किया। इन तीनों का टोटल करना है और उसमें से आपको माइनस कर देना है ओल्ड प्रोविजन जो ऑलरेडी किया हुआ होता है। ओल्ड प्रोविजन है 4500 का, क्वेश्चन में दिया हुआ है, जिसको आप माइनस कर दोगे। ये ट्रीटमेंट आपको याद रखनी है। बैड डेट ट्रायल बैलेंस का लेना है, बैड डेट एडजस्टमेंट का लेना है, बैड डेट रिजर्व दैट इज प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट न्यू लेना है, जो एडजस्टमेंट में दिया होगा आपको, ये एडजस्टमेंट में दिया होगा। इन तीनों का टोटल करने के बाद उसमें से ओल्ड प्रोविजन जो आपको ट्रायल बैलेंस में दिया होगा वो ट्रायल बैलेंस वाला प्रोविजन माइनस कर दोगे आप, तो आपको मिल जाएगा अमाउंट ऑफ प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट, दैट इज बेड डेब्ट का जो भी अमाउंट है वो आपको मिल जाएगा, जो हमारा यहाँ पे आ रहा है 3410 क्वेश्चन में। ये सब करने के बाद आंसर आ रहा है 3410, प्लस माइनस करने के बाद 3410 आ रहा है, ये आपकी फाइनल अमाउंट है। ये मैंने आपको बेड डेब के बारे में बताया, और भी सारे एक्सपेंसेस जो दिए थे वो लिख दिए, तो हमें नेट प्रॉफिट मिल रहा है 52,565, सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंस जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड जाते हैं। जो भी नेट प्रॉफिट आएगा उसको कैपिटल में हम ऐड करेंगे। तो अब देख लेते हैं बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट में दो साइड आपको लिखना है, लायबिलिटी साइड और असेट साइड। जितनी भी असेट्स है असेट साइड लिख दोगे, तो कैश इन हैंड क्वेश्चन में दिया है वो लिखा, कैश एट बैंक दिया है वो लिख दिया। डेटर्स का ट्रीटमेंट मैंने अभी आपको बताया, उसमें बहुत सारी एडजस्टमेंट थी। इन्वेस्टमेंट हमारा था 23,100, उसके ऊपर इंटरेस्ट मिलने वाला है वो ऐड कर दिया, लाइकली इनकम है हमारी ऐड कर दी। मशीनरी का 20,000 और डेप्रिसिएशन क्वेश्चन में बोला हुआ है, हमें क्वेश्चन में बोला है कि जो मशीनरी है उसके ऊपर 5% डेप्रिसिएशन काउंट करना है, तो हम क्या करेंगे, मशीन का जो अमाउंट है 20,000 उसका 5%, तो 1,000 डेप्रिसिएशन माइनस कर दिया, तो अब हमारे मशीन की वैल्यू 19,000 है। और ये जो 1,000 डेप्रिसिएशन आया उसको हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड पे भी बताया हुआ है, ये रहा देखो 1,000 डेप्रिसिएशन। एडजस्टमेंट की दो इफेक्ट देना होता है, देन प्रीपेड वेजेस, 1,000 की वेजेस हमने एडवांस में पे कर दिए थे, कोई भी एक्सपेंस एडवांस में पे करोगे वो आपका एसेट होगा, तो वेजेस 1,000 के एडवांस में पे कर दिए। क्लोजिंग स्टॉक एडजस्टमेंट दिया था हमको, क्लोजिंग स्टॉक का 10,000 का क्लोजिंग स्टॉक है वो हमारी असेट है, तो असेट साइड लिखेंगे। और ये ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड भी बताया, दो इफेक्ट, एक इधर क्रेडिट साइड और दूसरा आपको बताना है बैलेंस शीट में असेट साइड। क्वेश्चन में क्रेडिटर्स दिए थे, लायबिलिटी साइड बताया, बिल्स पेएबल लायबिलिटी साइड, और कैपिटल हमारा जो था क्वेश्चन में दिया हुआ 75,000 कैपिटल था, आप क्वेश्चन देख सकते हो कैपिटल दिया था 75,000, इस कैपिटल को लायबिलिटी साइड बताया हुआ है। उसमें ऐड क्या करेंगे, नेट प्रॉफिट जो आपने अभी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया उसमें मिला आपको 52,565, ये आपका हो गया नेट प्रॉफिट जो कैपिटल में ऐड करोगे, बिकॉज इट विल गो टू द ओनर। दोनों साइड का टोटल करोगे तो टोटल आएगा 1,57,565, 1,57,565। ये हो गया आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो इस तरीके से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया जाता है। अब यहाँ पे आपको
कुछ एमसीक्यू क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो थोड़ा उसको डिस्कस कर लेते हैं हम। एमसीक्यू क्वेश्चंस जो दिए हुए हैं, जैसे कि पहले आपको बताया है, प्रीपेड एक्सपेंसेस आर शोन, जो एक्सपेंस हमने एडवांस में पे कर दी उसको कहाँ बताएंगे। तो अभी हमने एक क्वेश्चन देखा जिसमें प्रीपेड वेजेस था, वेजेस 1000 एडवांस में पे कर दिया था, तो उसको बैलेंस शीट में असेट साइड बताएंगे। तो फर्स्ट नंबर का जो क्वेश्चन है, प्रीपेड एक्सपेंसेस कहाँ बताओगे, तो ABCD दिया है, तो आंसर आएगा सी, बैलेंस शीट में असेट साइड बताएंगे आप। सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला है क्लोजिंग स्टॉक इज शोन इन द फाइनल अकाउंट एट, कौन सी प्राइस से क्लोजिंग स्टॉक बताते हैं। तो मैंने आपको बताया था कॉस्ट प्राइस और मार्केट प्राइस, विच एवर इज लेस, दोनों में से जो प्राइस कम होगी वो प्राइस हम बताएंगे। तो सही आंसर होगा आपका डी, कॉस्ट प्राइस और मार्केट प्राइस, विच एवर इज लोअर, डी इज द करेक्ट आंसर। थर्ड नंबर का एमसीक्यू आपको बोला हुआ है, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, अकाउंट इज, कोई भी इनकम आपको एडवांस में मिल जाती है तो वो आपकी करंट ईयर की इनकम नहीं होती है, वो एडवांस में मिली हुई है आपको इनकम, तो वो आपका असेट नहीं है, वो आपकी इनकम भी नहीं है, वो आपकी लायबिलिटी है। तो ऑलवेज रिमेम्बर, इफ एनी इनकम इज रिसीव्ड इन एडवांस दैट इज अवर लायबिलिटी एंड दैट्स व्हाई इट विल बी शोन ऑन द लायबिलिटी साइड ऑफ द बैलेंस शीट। तो पॉइंट ए इज द करेक्ट आंसर, लायबिलिटी। फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन में आपको पूछा हुआ है प्रीपेड एक्सपेंस इज एन एग्जाम्पल ऑफ, आप कोई एक्सपेंस एडवांस में पे कर देते हो तो वो कौन सी असेट है, क्या वो फिक्स असेट है, क्या वो लिक्विड असेट है, या करंट असेट है, या इनटेंजिबल असेट है। तो याद रखो, प्रीपेड एक्सपेंस एक तरह का करंट असेट है, एनी टाइप ऑफ एक्सपेंस पेड इन एडवांस इज अ करंट असेट। कुछ और एग्जांपल भी मैं आपको दे देता हूं, जैसे कि गुडविल है तो गुडविल हमारा इनटेंजिबल असेट होगा, पेटेंट राइट, कॉपी राइट, वो इनटेंजिबल असेट है, लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी, व्हीकल्स, वो फिक्स असेट्स है, कैश बैलेंस, बैंक बैलेंस लिक्विड असेट होता है। तो चारों के मैंने आपको एग्जांपल दे दिए, लैंड, बिल्डिंग, प्लांट, मशीनरी फिक्स असेट्स है, कैश बैलेंस, बैंक बैलेंस ये हमारा लिक्विड असेट होता है, कैश बैलेंस, बैंक बैलेंस, क्लोजिंग स्टॉक, इन्वेंटरी, प्रीपेड एक्सपेंस, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स, दे ऑल आर करंट असेट्स। और इनटेंजिबल असेट क्या होता है, जो असेट दिखती नहीं है पर उसको असेट काउंट किया जाता है, जैसे कि गुडविल ऑफ अ बिजनेस, पेटेंट राइट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, दे ऑल आर इंटेंजिबल असेट्स। सिक्स नंबर में आपको दिया हुआ है, प्रीपेड गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर विल बी सोन, आग से माल जल गया है, गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर, उसको कहाँ बताओगे। तो याद रखो, किसी भी तरह से अगर गुड्स डिस्ट्रॉय होता है तो वो परचेस में से माइनस किया जाता है। यहां पे लिखा हुआ है गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर,
आपके पास दो ऑप्शन है, अगर परचेस दिया है तो परचेस में से माइनस कर दो ट्रेडिंग अकाउंट में डेबिट साइड, पर अगर आपके पास परचेस नहीं है तो आप दूसरे ऑप्शन में ऐसा भी कर सकते हो कि ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड बता सकते हो। तो यहाँ पे दिया है पॉइंट बी, ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ ट्रेडिंग अकाउंट, दैट इज द करेक्ट आंसर। अगर ये नहीं होता तो आप परचेस में से माइनस भी कर सकते हो। एक्रूड इनकम मतलब वो इनकम जो अभी हमें मिली नहीं है, इनकम ड्यू बट नॉट रिसीव्ड, तो वो हमारी असेट होती है, इसलिए उसको असेट साइड बताया जाता है। जैसे कि अभी हमने जो क्वेश्चन देखा उसमें एक्रूड इन्वेस्टमेंट था, इंटरेस्ट अक्रूड और इन्वेस्टमेंट। फिर है अमाउंट ऑफ बैड डेब्ट इज डिडक्टेड फ्रॉम, तो बैड डेब्ट की अमाउंट हम किस में से माइनस करते हैं, तो बैड डेब्ट डेटर्स की वजह से होता है। बैड डेब्ट का मतलब है डेटर्स से वो रुपया हमें नहीं मिलने वाला है, तो उसको हम माइनस करेंगे डेटर्स में से। सो अमाउंट ऑफ बैड डेब्ट विल बी सब्ट्रैक्टेड डिडक्टेड फ्रॉम द डेटर्स, तो आंसर बी होगा। 9 नंबर के पॉइंट में आपको बताया है प्रीपेड इंश्योरेंस प्रीमियम ₹15,000 अपियरिंग इन द ट्रायल बैलेंस विल बी शोन इन प्रीपेड एक्सपेंस है, जैसे वो प्रीपेड वेजेस थे इसी तरह से प्रीपेड इंश्योरेंस प्रीमियम है, तो उसको आप कहाँ पे बताओगे, तो उसको हम बैलेंस शीट में बताएंगे। एनी एक्सपेंस पेड इन एडवांस इज अवर असेट, इट इज अवर करंट असेट, सो वी विल शो इन द बैलेंस शीट। तो मैंने आपको ये सारे एमसीक्यूज के आंसर बता दिए हुए हैं। अब एक ब्रीफ रिव्यू ले लेते हैं कि इस चैप्टर में हमने क्या क्या कवर किया। इस चैप्टर में हमने सबसे पहले आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट के इंट्रोडक्शन का पोर्शन बताया, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कौन से अकाउंट और कौन सा स्टेटमेंट बनाना है वो बताया आपको मैंने, और उसके लिए जो कैपिटल और रेवेन्यू आइटम्स का क्लासिफिकेशन था वो हमने आपको कवर किया, उसके वीडियोस भी आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे। कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बारे में बताया, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बारे में बताया, कैपिटल एंड रेवेन्यू रिसिप्ट्स के बारे में आपको कवर किया। देयर आफ्टर वी हैव टेकन द ट्रेडिंग अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट के कुछ फॉर्मूलाज आपको बताए थे कि ग्रॉस प्रॉफिट कैसे फाइन करना है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे फाइन करना है, ट्रेडिंग अकाउंट का फॉर्मेट हमने कवर किया, और उसके हिसाब से हमने दो तीन एक्सरसाइज ट्रेडिंग अकाउंट के लिए थे। फिर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का फॉर्मेट आज कवर किया गया। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का फॉर्मेट लेने के बाद उसकी एक्सरसाइज आज हमने देखा। फिर बैलेंस शीट क्या है, बैलेंस शीट का फॉर्मेट समझा हमने, और बैलेंस शीट के फॉर्मेट के बाद हमने दो तीन एक्सरसाइज कवर की आज, और लास्ट में मैंने आपको एमसीक्यूज के बारे में बताया। अच्छा, मानसी पूछ रही है कि थर्ड एमसीक्यू का आंसर क्या होगा, तो थर्ड नंबर का एमसीक्यू है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, वो लायबिलिटी होगा बेटा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस हमारा लायबिलिटी होगा। सारे आंसर फिर से एक बार बता देता हूँ। फर्स्ट वाले का आंसर होगा असेट साइड ऑफ बैलेंस शीट, सी पॉइंट। सेकंड का आंसर होगा डी, कॉस्ट प्राइस और मार्केट प्राइस विच एवर इज लोअर। थर्ड का आंसर होगा लायबिलिटी ए।
का आंसर होगा इनकम रिसीव इन एडवांस लायबिलिटी ए। थर्ड और फोर्थ का आंसर ए होगा। फिफ्थ प्रीपेड एक्सपेंस, उसका आंसर होगा सी करंट असेट्स। सिक्स नंबर है गुड डिस्ट्रॉयड बाय फायर, उसको हम ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड पर बताएंगे या तो परचेस में से माइनस करेंगे, तो यहां पे तो इसका आंसर होगा बी एक्रूड इनकम, दैट इज इनकम ड्यू बट नॉट रिसीव्ड। जैसे कि वो इंटरेस्ट अक्रूड एंड इन्वेस्टमेंट था, तो उसको हम असेट साइड पर बताएंगे, आंसर होगा बी असेट साइड। अमाउंट ऑफ बैड डेब्ट इज डिडक्टेड फ्रॉम, तो बैड डेट डेटर्स की वजह से होता है इसलिए उसको डेटर्स में से माइनस करेंगे। और नाइन नंबर, एट नंबर का आंसर बी होगा। नाइन नंबर का आंसर प्रीपेड इंश्योरेंस प्रीमियम, फर्स्ट एंड नाइन बोथ आर सेम, तो प्रीपेड इंश्योरेंस प्रीमियम हम बैलेंस शीट में बताएंगे। और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर खत्म हो रहा है। अभी भी एक लेक्चर बाकी है जिस लेक्चर में हम अब कवर करने जाएंगे रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स। अब एक लास्ट टॉपिक बाकी है रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स। फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के बाद हमें पता चलता है कि कुछ एरर्स रह गई है, या तो ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले या उसके बाद अकाउंटेंट को पता चलता है कि देर आर सम एरर्स, तो उन एरर को रेक्टिफाई कैसे करेंगे, उनको करेक्शन कैसे करेंगे। अकाउंटेंसी में देखो, एक बार आपने लिख दिया, बाद में बुक में आपको इरेजर से इरेज नहीं कर सकते हैं। एक बार लिख दिया मतलब लिख दिया, अब आपको क्या करना होता है, उस एरर को रेक्टिफाई करना होता है, तो उसके लिए रेक्टिफिकेशन एंट्री आती है। सो इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल कवर रेक्टिफिकेशन एंट्रीज इन विच वी विल सी सम एरर्स मेड बाय द अकाउंटेंट एंड वी विल अंडरस्टैंड हाउ टू रेक्टिफाई दोज एरर्स। आफ्टर 5 मिनट आई विल शेयर वन लिंक, इन दैट यू विल सी दैट। सो अभी के लिए आप मीटिंग लीव कर सकते हो। आफ्टर 5 मिनट आई एम गोइंग टू शेयर वन मोर लिंक। थैंक यू।